नमस्कार वहाँ दोस्तों, मेरा नाम है जागर शर्मा और आज हम करने वाले हैं MI A1 की अनबॉक्सिंग। तो पहले ही मैं MI A1 की अनबॉक्सिंग करने वाला था दिवाली से भी पहले, लेकिन फिर मुझे डेंगू हो गया एंड आई कांट बिलीव दिस कि मुझे डबल डेंगू हुआ है। नॉर्मल डेंगू भी नहीं, डबल डेंगू हुआ है। 2 डेंगू के एंटीजेंस मेरे बॉडी में से, मेरे ब्लड में से निकले और बहुत ज़्यादा अजीब सी दिवाली निकली मेरी। आई कांट बिलीव दिस। अभी अपन अनबॉक्सिंग पर फोकस करते हैं। वो सारी की सारी बातें अपन Q&A में करेंगे। तो लेट्स बिगिन द अनबॉक्सिंग ऑफ MI A1। तो सबसे पहले हमारे सामने है ये डब्बा, इसके ऊपर चिपकी हुई थैली। इस थैली को मैं हटा देता हूँ। थैली के अंदर निकला है डब्बा और ये थैली निकाल दी मैंने। 1 सेकेंड, हाँ निकल गई। तो ये डब्बा है MI A1 का। यहाँ पे Android 1 लिखा हुआ है, MI लिखा हुआ है कोने पे और MI A1 यहाँ लिखा हुआ है, MI A1 साइड में लिखा हुआ है। ये मैंने ब्लैक कलर का मंगवाया है, 64 GB वेरिएंट जिसमें 4 GB की रैम आती है। पीछे मेड इन इंडिया लिखा हुआ है और सारे स्पेसिफिकेशन लिखे हुए हैं जो कि मैं मेंशन करूँगा रिव्यू के अंदर। और मैं थैली को हटाता हूँ चाकू से। ये चाकू मैं जानबूझ के दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने नया ख़रीदा है चाकू। बहुत अच्छा चाकू है वाकई में, स्विस नाइफ कहते हैं इसको। अगर हो सका तो मैं इसके अमेज़ॉन की लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो यह मैंने इसकी दूसरी वाली थैली हटा ली, पतली वाली थैली है ये, और हटा रहा हूँ। थैली तक नहीं हट रही मुझसे, हद दो बिल्कुल। हाँ, तो ये हटा दी मैंने थैली इसकी और अब ये डब्बा अपने सामने निखर कर आ गया बाहर। इस थैली को क्यों दिखा रहा हूँ मैं, हटा देता हूँ इसको। अब ये रहा अपना डब्बा। इस डब्बे के अंदर MI A1 का डब्बा घुसा हुआ है। ये खोल है डब्बे का, खोखला सा। तो देख सकते हो थैली के अंदर फिर डब्बा, फिर उसके अंदर वापस एक डब्बा। कितने सारे डब्बा सेप्शन हो रहा है। पीछे मेड इन इंडिया लिखा हुआ है इस डब्बे के, मतलब कि फ़ोन असेंबल हुआ है इंडिया के अंदर, लेकिन मेड तो ये चाइना में हुआ होगा ऑब्वियसली, क्योंकि MI चाइना की कंपनी है। पीछे सारे स्पेसिफिकेशन लिखे हैं जो कि मैं मेंशन करूँगा इसे। और ये थोड़ा प्रीमियम सा डब्बा है, अंदर सबसे अंदर वाला डब्बा है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है मुझे। इसके साइड में भी MI A1 लिखा हुआ है साइडों में, और ऊपर नीचे तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ सील के 2 सील हैं। तो इन सीलों को मैं काट देता हूँ अपने नए चाकू से और नीचे रख के काटता हूँ, ऊपर कटेगा नहीं मुझसे ठीक से। 1 सेकंड में नीचे रख ही देता हूँ इसको। मैंने इसको नीचे रख दिया है और ये सील काटी मैंने। एक सील कट गई है, अब दूसरी वाली सील कटेगी, सील टूटेगी। सील टूट गई दोनों की दोनों। और अब डब्बे को स्लाइड करके बाहर निकाल लेते हैं और ये बाहर आ गया और अपना MI A1 सामने के सामने पड़ा हुआ है। काफ़ी मस्त लग रहा है वो। इन हैंड फील वाकई में बहुत ज़्यादा प्रीमियम है और बहुत ज़्यादा हल्का है फ़ोन। मुझे बहुत सही लग रहा है वाकई में। इसको हटा देता हूँ मैं पीछे। वाइट कलर में MI और Android 1 लिखा हुआ है पीछे की तरफ भी, और आगे से इसका बूथे के ऊपर से थैली हटा देते हैं और यह हटा दी। इसको जमा के आने देता हूँ। तो वाकई में बहुत ज़्यादा प्रीमियम फील दे रहा है ये वाला फ़ोन। इसको ऑन कर देता हूँ मैं और ये अब ऑन हो गया। काफ़ी अजीब तरीके से ऑन हुआ। हाँ, तो अब देखते हैं इस डब्बे के अंदर भी एक और डब्बा है। कितनी अजीब बात है। इस डब्बे को मैं निकाल लेता हूँ इसके अंदर से। 1 सेकेंड, और निकल जा। और अरे यार, इसको हटाओ। हाँ, ये रहा इसका, इस यहाँ से पकड़ के निकालना है। और जैसे कि आप देख सकते हो कि डब्बे के अंदर वापस डब्बा, फिर उसके अंदर वापस डब्बा। सबसे अंदर वाला डब्बा ही है, इसके बाद कोई डब्बा नहीं है। आई होप सो कि कोई डब्बा ना हो इसके बाद। और नीचे की तरफ जैसे कि चार्जिंग पिन निकलती है, इस वाले डब्बे के नीचे अटैच्ड है वाली चार्जिंग पिन। और मैं इसको निकालता हूँ और ये निकल, ओह शिट, बुलशिट, कहाँ कूद के जा रही है भाई। हाँ, तो डब्बा के अंदर अपन देखें तो फिर क्या निकलता है, अपना चार्जर। ये चार्जर फास्ट चार्जर नहीं है क्योंकि इस फ़ोन के अंदर फास्ट चार्जिंग नहीं है जैसे कि Moto G5s Plus में आती है। और देखें तो ये सारी की सारी फ़ोन की एनाटॉमी देख सकते हो आपकी, क्या क्या कौन कौन सी जगह पर है। वारंटी कार्ड और सर्विस सेंटर्स की लिस्ट है यहाँ पे, कि जो भी सर्विस सेंटर्स इंडिया के अंदर अवेलेबल हैं वो सारे आपको इस लिस्ट में मिल जाएंगे। और देखते हैं तो कुछ भी नहीं है डब्बे के अंदर। ये वाला डब्बा खाली हो चुका है। नहीं, नीचे की तरफ से खोलता हूँ। हाँ, अपने को वायर मिलेगी। ये USB Type-C वाली वायर है, नॉर्मल वाली वायर नहीं है। तो USB Type-C सपोर्ट है। थैंक्स फॉर दैट MI, थैंक यू वेरी मच। और बाकी वाला डब्बा खाली हो चुका है, कुछ भी नहीं है सिवाय इस कागज़ के टुकड़े के। इसको वापस मैं अंदर रख देता हूँ और ये मैंने रख दिया इसको अंदर। तो यही थी इसकी पूरी अनबॉक्सिंग। ये इसमें ईयरफोन्स नहीं निकलते हैं, MI ईयरफोन्स नहीं देता है।
क्योंकि बेकार रद्दड़ ईयरफोन देने से अच्छा है कि ईयरफोन दे ही ना, क्योंकि आखिर ये बजट फ़ोन है और एम आई के अच्छे वाले ईयरफोन्स थोड़े महंगे आते हैं, तो एम आई ने उन ईयरफोन्स को इंक्लूड नहीं करा। बॉक्स के अंदर कोई ईयरफोन नहीं निकलता है। मैं कुछ ईयरफोन्स की लिंक दे दूँगा जो कि आप ख़रीद सकते हैं एज अ रिप्लेसमेंट तो क्या, एज अ ईयरफोन, अगर आपके कोई ईयरफोन ना हो, अच्छे खासी ईयरफोन है। जैसे आप देख सकते हैं कि जो वायर है इसके साथ जो फ्री आई है वो USB Type-C वाली वायर है, नॉर्मल वाली वायर नहीं है। तो अगर आप चार्जर कभी भी भूल जाते हैं घर पे या कहीं पर भी आपका चार्जर गुम जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। लेकिन फिर भी आखिर अपने को कभी ना कभी तो अडैप्ट करना ही होगा USB Type-C से, तो थैंक यू MI फॉर दैट। मैं इसके डब्बे को बंद कर देता हूँ और फ़ोन को सेटअप कर लेता हूँ। हाँ आ जा, अरे यार सब साइड में जा। तो ये रहा फ़ोन, इसको मैं फटाक सेटअप कर लेता हूँ बिल्कुल टाइम लैप्स में जाके कट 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 करके। और इसकी डेट भी सेट नहीं आई क्योंकि मैंने इसमें सिम नहीं डाली अभी तक और ना ही किसी वाईफाई कनेक्शन से इसको कनेक्ट करा अभी तक। तो ये मैंने फ़ोन सेटअप कर लिया और आप देख सकते हैं कि एंड्रॉयड 1 पे चल रहा है, मतलब स्टॉक एंड्रॉयड पूरी की पूरी, जो कि बहुत ज़्यादा शानदार और स्मूथ चल रही है। तो इसके रिव्यू के अंदर मैं इसको पूरा मेंशन करके ठीक तरीके से बताऊंगा A to Z सारे के सारे फीचर्स इसके और सारे स्पेसिफिकेशन। दिस इज मिस्टर गिट साइनिंग ऑफ। जय हिंद। आई होप आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो और शेयर करो इस वाली वीडियो को और कमेंट करके बताओ कि आपने इस वीडियो को एंड तक देखा। दिस इज मिस्टर गिट साइनिंग ऑफ। जय हिंद।